السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم حضرات، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی قوم ثمود، تقریب قوم بھی جن کے ثمود جو ہے تو قوم ثمود، ان جے متھے جو عذاب نازل تھی ہو ان جے تذکرہ فرمائے نئی قوم جے طرف حضرت صالح علیہ الصلات والسلام کے اللہ تعالی موکلی بھی. حضرت صالح علیہ السلام اکر اللہ جا نبی جنہیں جو نام قرآن شریف میں ذکر ہے، نے قرآن کریم میں گھنی جگہ تھے انہیں جے نینے جے قوم جے تعلق سی تذکرہ کرے میں آگے. انہیں جے قوم اللہ جا نبی حضرت صالح علیہ السلام وٹے اکرو میرکل منگی بھی کہ آئی اساں کے اکرو موجز و اکرو میرکل دیکھا رو. کرو میرکل سامے جو پار ڈسائی تو ای پار میں سی آئیں اکری اونٹنی کیمل، شی کیمل میمنی مکرو جو آئی سانڈیو تو اونٹنی آ رہی اکری کیمل شی کیمل ای پار سی نکرے ایسا نارو آئیں ہری کرامت دیکھ رو، معجزو دیکھ رو، کیری کیری چیزو منگنا ہو. اسا ای میرکل نارنو چاہیوں تائی کہ جو پار سامنے ڈسائی تو ان میں سے اکری شی کیمل اچھے نے کھالی بھی نہ ہوئی، وہ شی کیمل پریگننٹ بھی ہوئی، حمل جے ساتھ بھی کھپے تو یہ ڈیمانڈ کریا اللہ تبارک و تعالی ان جے نبیین کے ہیرو کمال عطا فرمائے کہ انہیں اللہ جی بارگاہ میں کوئی چیز عرض کرن تا تو اللہ تعالی وہ قبول فرمائے. اللہ تعالی انہیں جے ذریعے گھنا میرکلز دیکھا رہے تو ماروین جی ہدایت لے کر کترا ہیرا اللہ جا نبی ہیرا میرکلز دیکھا ریا نہ وہ میرکلز کے نائنے گھنا جا نے اسلام قبول کریا نبی قومے میں ہیرو بھی تھی ہوئے کہ انہیں اکرو میرکل جو ڈیمانڈ کریا انہیں کے دیکھا رہے میں آوی ہو ان جب بعد بھی نبی جی گھر کے نہ منجیا انہیں مطلب عذاب بھی نازل تھی جرو حضرت ہود علیہ السلام جی قوم جو تذکر و پاس سنی آئی حضرت داؤد علیہ السلام جی قوم جب بارو ہزار جانا واندرو تھی ویا واندرا تھی ویا ان کے بارے میں بھی تذکر تھی ہو. ہیرو حضرت حزقیل علیہ السلام جی قوم جب 70,000 مارو مری ویا وا پچھے ان کے جیرو کرے میں آئی ہوئی بڑے واقعات تھوڑا ڈی پہلا گفتگو مطلب بیان تھی ہو. تو حضرت صالح علیہ السلام جی قوم انہوں نے چیز ڈیمانڈ کری کہ سامے پہاڑ میں سے اسن کے شی کیمل کھپے نے او پریگننٹ بھی ہوئی اللہ جا نبی ہو انہیں اللہ جی بارگاہ میں دعا کریا نے اللہ تعالیٰ انہیں جے حد سی وہ میرکل کے ظاہر فرمائے کہ پہاڑ کریک تھیو اکری شی کیمل بارہ نکری نے اللہ جی قدرت ہری کہ وہ پریگننٹ بھی ہوئی. بظاہر جرو جانور پیدا تھین تھا انسان پیدا تھین تھا ہیرو نہ ہو بلکہ ریڈی میڈ پہاڑ سی وہ بھی پریگننٹ اللہ اکبر. پچھے حضرت صالح علیہ السلام انہیں جی قوم کے چوا ہوا کہ نارو ای اونٹنی جو ہے ای جو شی کیمل ہے ای اللہ جے اکرے قدرت سی آئیں جے سامنے ظاہر تھی ہے ان کے آئیں آزاد چھڑی دی جا امت کوئی جا جی تکلیف آئیں نہ پوجائے جا ای جیرو کھپے رو حالو چالو کرنی ڈونٹ ڈسٹرب اٹ ان کے کوئی جا جی تکلیف نہ دی جا نے او ایریا میں چارے کورا پہاڑ وا اکرو تالاب جڑا پانی بھرائے تو پونڈ سمجھے انہوں تو پار میں سے جو پانی چشمہ ظاہر تھی تا جو واٹر فالس ہوئی تو ان جا پانی بدے جمع تھی نے او پونڈ میں جمع تھی انہوں تو او پانی سے جی ای قوم پوتے جو فائدہ اوپر نے جانے پانی پینو انگور نو جو بھی مطلب استعمال لکھنے ضرورت تھی اڈا سی جی گننا وا. حضرت صالح علیہ السلام او قوم کے چوہا کہ نارو ای اللہ جی طرف سی آئی ای اللہ جی قدرت سے اکری اونٹنی ظاہر تھی ہے آئیں اکرو ڈی ای تالاب جو پانی یوز کر جا نے بی جو ڈی ای اونٹنی فقط ای پانی جو تالاب جو پانی کے یوز کرنی نے او شی کیمل اونٹنی جی ای عادت بھی کہ جن ڈی انجو وارو انو سجو پانی پی ونی اللہ تعالیٰ ہر اکرے کے ریتے ان جو قوم کے آزم مطلب بندے کے آزمائی کو
लेकिन डिमांड भी करी आवा मेरा कल मौजिज़े ला डिमांड करी आवा अल्लाह डिमांड पूरी करा दी इंजे नबी जे जरिए ने अल्लाह आजमाई भी ने के तो कौम के हुकुम ही थियो के अखरोटी पानी आई पी जा आई यूज कर जा बीज जोड़ी ऊ शी कैमल ऊ ऊंटनी पानी पीनी ने ऊंटनी पूरो पानी के खत्म करी दी भी थाने मारो इनके बेड़ी सुधनी वाट नारी खपे पानी ले करी ने थोड़ा डी तक की वांदो ना हो एडजस्ट करी ने बैठा हुआ पछे आपस में नारिया के इन्हीं कम मचे ये ऊंटनी की वजह से असंग के तकलीफ थे असंग के पानी न तो मिले केरी कौम भी है अल्लाह हु अकबर अखुरता इन्हें कितनी सहूलत दीन में आ गई इन्हें जो डिमांड पूरा करे में आ गया अल्लाह ताला इन्हें के ताकत दीनी भी हर चीज अता करी भी नेमत अता करी ताबी ना शुक्री करनी भी ये प्लान करिया के ये कैमल की वजह से असंग के तकलीफ थे थी भाई कैमल के कपी ने खत्म करी ली इनके जिबाह करी ली तो अकरो शख्स वो जिनका नाम इंग्रेजी के जहन में ने उनके तैयार करे में आ गयो ऊंच भी ई कम आऊं कर मुस्किन अल्लाह तबारक व तआला जा नबी हुक्म दीनिया के नारो ई ऊंटनी के की कर जमा सताई जमा कुरान करीम में अल्लाह जिक्र फरमाया ना चून जब बावजूद भी उन्हें फ़ाकरूहा फ़काल तमत्तऊ फ़ी दारिकुम सलासत अय्याम सजो तस्कुरा कुरान में 8 सिपारे में बेचे तो 12 सिपारे में बेचे तो ऊ पहला ऊंटनी के चार इन पग के कपिया पछे इनके जिबा करी ने ऊंटनी के खत्म कर दी तो अल्लाह तबारक व तआला जी नाफरमानी करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला इन्हें मथे बोझ वडो अजाब नाजिल फरमाए ऊ अजाब में जितरा भी नाफरमान हुआ वो बदेन जो इंतकाल थी वो बदे खत्म थी वो हजरत साले अलैहिस्सलाम के अफसोस भी थियो कि इन्हें जी कौम इन्हें जी घाल के सुनी ना पछे इन्हें के इतरो अफसोस थियो कि इन्हें जी कौम की तरफ नारनू भी पसंद ना करना हुआ वो गाम वो एरिया की तरफ भी नारनू पसंद ना करना अल्लाह के अल्लाह जो अजाब नाजिल थी वो हजरत साले अलैहिस्सलाम अजाब आवियो मारू बदे मरी भी आवा पछे वो मारुए के तरफ जिडा इन जे मयत हुई जिडा बॉडीस हुआ इन जे तरफ उन्हें चून था कि आऊं अल्लाह जो मैसेज आज बारगाह में पुजाई व नसहतु लकुम आऊं के नसीहत भी करूँ वलाकिन ला तुहिब्बुन नासिहिन पन ए मुझी कौम आई हेरा वाह कि आई नसीहत के कबूल ना करिए कैन सी गाल करना वा मरेले मारू इनसे जिन्हें मत अजाब अची हुए वो उन्हें सी अल्लाह के नबी हजरत साले अलैहिस्सलाम गाल करिया कि आऊं ता के अल्लाह जी तरफ से मैसेज पुजायूं आवन के नसीहत करूं व नसहतु लकुम वलाकिन पन आई ला तुहिब्बुन नासिहिन आई मुझी नसीहत के कबूल ना करिया नसीहत के आई एक्सेप्ट ना करिया मुर्देन सी गाल करंदा जिन्हें मथे अजाब अची वियो अगर ही मुर्दे सी गाल करनू बेकार हुई उन्हें के सुनने की ताकत लगे रूह मौत जो मतलब करो रूह बदन सी अलग थी तो रूह तो सुने थी रूह के मौत ने मौत अच्छे तो बदन के द कंसेप्ट ऑफ द डेथ इज सेपरेशन ऑफ द रूह फ्रॉम द बॉडी रूह जिसम से अलग थी नु मौत जिसम के अच्छे थे रूह के नहीं अच्छे रूह तो वही थी रूह आई तरह तो कबर में अजाब थे तो न तो अजाब करे जो रूह आई बाकी आई तरह तो कबर में मुसलमान के जन्नत जो ड्रेस दिन में अच्छे तो जन्नत जो पलन दिन में अच्छे तो कुरेले दिन में अच्छे तो फायदो आई तरह ना अगर की वो ही ना तो अजाब करे जो ने सवाब करे जो इनसिक्रो खबर भी रूह बाकी हुई थी तो हजरत साले अलैहिस्सलाम इन्हें सी कम्युनिकेट करिया पन ए जवाब दीन जरा ना वजाहिर है मैयत थी पियो ने मुसलमान जी रूह के अल्लाह ताला की ताकत दिनी आई हदीस में अचे तो कि आई कब्रस्तान में आई जे भाई जी कब्र में यानी आई सगे वारन जी भाई जी कब्र में उनो मुसलमान भाई जी कब्र में आई इन्हें के सलाम करो ता आई जे सलाम जे जवाब भी ने दी मतलब आई इन्हें जो सलाम के सुनी न था सिगो पन आई जे सलाम के ए सुनी सिगो मौत जब बाद इन्हें जितनी ताकत आई कि ही कैन लिसन टू योर सलाम बट ही रिस्पॉन्स एज वेल पन आई इन सलाम के न था सुनी सिको अने सलाम में करो अस्सलाम वालेकुम चुआ तो जवाब करो है वालेकुम अस्सलाम आई मथे भी सलाम हुई मतलब आई मथे अल्लाह जी सलामती नाजिल थे सलामती ई बेहतर दुआ है के मामूली दुआ है आई मथे सलामती थे अल्लाह जी सलामती बहुत बड़ी दुआ है ना तो आम मुसलमान कबर में रही ने आई के दुआ दी सीगे तो अल्लाह जो नबी दुआ दिन तक से ताजुब जी गए अगर पाछू या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असान जी मदद फरमायो ने अल्लाह जे रसूल अल्लाह जी बारगाह से दुआ करे ने पांजी मदद फरमाइन इस शिर्क ने हराम की दासी थियो आम मुसलमान जडे आए के सलामती जी दुआ दे तो आम मुसलमान आए जे सलाम के सुनी ने जवाब दिन ता मतलब अल्लाह जी बारगाह में दुआ करन ते बी एकरी हदीस भी आई इन अमालकुम तुअरदु अला अकारिबिकुम व अशाइरिकुम अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान ता बेशक आए जे अमल आए जे रिश्तेदार सगे वारन जी कब्र ते पुजाइन में चे पाइडा अमल करूं तो कहीं तरावीले जमा थे नेक अमल करूं या गुना करूं अल्लाह ताला कबर में पांजे रिश्तेदार के वो आमाल के देखा रहे तो आओ ना तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो फरमाने
इन अमालकुम बेशक आंजा अमाल तो अरदु अला अकारिबिकुम व अशाइरकुम आंजा अकरबा यानी रिश्तेदारन जे बारगाह में अमल पेश करे में अचंत फ इन कान खैरन अगर वो अमल नेक हुंता तो उन्हें खुश थींदा व इन कान गैर ज़ालिक अगर वो नेक न था उन आंजा गुनाह हुंता त इन्हें दुआ करन था अल्लाहुम ला तुमित हुम हत्ता तहदीहुम कमा हदीतना केर दुआ करे तो पांजा सगा वारो पांजा पे डाडा नाना नानी पांजा भा बांडूरा जो भी रिश्तेदार दुनिया से पर्दो करी चुके हैं पान लाई दुआ करन था केरी दुआ या अल्लाह जडे सुदनी तू इन्हें के हिदायत ना दे तू मौत ना दीज जरी रीते तू असंख्य हिदायत दी ने इन्हें के भी हिदायत दे जडे सुदने या अल्लाह इन्हें के हिदायत ना दे तू मौत ना दीज आने में के बता रो हिदायत से वजी ने कोई दुआ है ईमान जी सलामती से वजी ने कोई दुआ ने पांजा माँ पे पांजा डाडा डाडी पांजा नाना नानी पांजा सगा पांजे ईमान जी सलामती लेके दुआ दीन हदीस से साबित है ने अगर गौस पाक ने गरीब नवाज पांजी भलाई लेके दुआ करन त केडा सी शिर्क थी आम मुसलमान पाले दुआ करी सी गंता त अल्लाह जे वली ने अल्लाह जे नबी जे बारे में चूनू के ना इने जी बारगाह ते उने के रिक्वेस्ट करनू के असन ले दुआ करो अल्लाह जी बारगाह में शिर्क आई इन जो मतलब है हदीस के समझियाज नहीं कुरान के मिसकोट कंता हदीस के मिसकोट कंता ने नौजवान जे ईमान के लूटन जी कोशिश करी नहीं त अल्लाह जे नबी हजरत साले अलैहि सलाम उ मुर्दिन सी गाल करिया फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट अगर मुर्दा सुनन न था व्यारे सुनन था हदीस भी है कुरान भी है फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट अगर सुनन न था त अल्लाह जे नबी अकरो हेरो कम करिया जो इम्पॉसिबल है ने अकीदे जो मसलो ई आई कि अल्लाह जे कोई भी नबी हेरो कम करी न था सिगन जो इम्पॉसिबल हुई लेके गुनाह इन सी थी न थो सी जो चीज इम्पॉसिबल आई वो चीज न था करन इलाके इन सी गुनाह थी न थो सीगे त इन्हें आउट ऑफ शरिया कोई कम नहीं करन अल्लाह जे हुक्म जे खिलाफ कोई कम नहीं करन अल्लाह जो नबी जो उ मुर्दन से गाल करनु ई चीज जी दलील है कि मुर्दा सुनन था ने अगर अगेन फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट हाँ ये चीज से तौबा करा तो उन्हें के तरफ से गैर ने तरफ से अगर ये एतराज अचे कि ना नबी भूल करी आई पाता ना समझू ये अगर चुन के नबी भूल करी आई तो जवाब ये है कि अगर नबी उड़ा भूल करिया वह आएंगे हिसाब से तो अल्लाह ताला कुरान में लिखी कुरे ले कि हजरत साले अलैहिस्सलाम मुर्दिन से गाल करिए हजरत हूद अलैहिस्सलाम भी मुर्दिन से गाल करिए हजरत शोएब अलैहिस्सलाम भी ने जे कौम जे मुर्दिन से गाल करिए अल्लाह लिखी कुरे ले अल्लाह जो कुरान में ही बता रही हो खपे कि अगर चे साले अलैहिस्सलाम हूद अलैहिस्सलाम शोएब अलैहिस्सलाम मुर्दिन से गाल करिया पर ये गलत करिया ही अल्लाह जो लिखी हो कहीं तना फरमाई अल्लाह बल्कि अल्लाह ताला उ जो इंसिडेंट थियो हमके कुरान में पेश करिए पान के इबरत लेकिन अल्लाह फरमाया अफला तुबसिरून अफला ततफक्करून कुरान में अल्लाह ताला आए लेकिन इबरत जब वाकिया रखिए करो हिम्मत सोचो न था आई करो अकल नथा रखो शऊर नथा रखो वाई डोंट यू पोंडर वाई डोंट यू अंडरस्टैंड अल्लाह पान के इडा तालीम फरमाए तो कि कुरान में गौर करो गौर करन से ही खबर पोई थी कि मुर्दा सुनी रही है तो हजरत साले अलैहिस्सलाम ने से कलाम करिया कुरान में इन जो तस्करो डिटेल जिस साथ पांजा आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मौके थे सही मुस्लिम की हदीस है सहाबा कराम अकरे जंग जबाद शायद जंग तबुक जबाद कौम समूद जी बस्ती जिदा अजाब आवियो वो उड़ासी सफर थियो उड़ासी रस्ते में विनन जो थियो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ई बस्ती सी जल्दी निकरी विनो इडा रहिनु ना इडा रोकाइनु ना कुरे लई ई बस्ती में अल्लाह जो अजाब नाजिल थियो सो मूव अवे फ्रॉम दिस एरिया इडा रोकाइनु ना इडा सी जल्दी निकरी उन जो हुक्म अता फरमाया वा ने इन जे बाद थोरो अग्या विनन जे बाद अकरो विल आवो क्या अप्रोच होय तो वाई पानी जी वाई विल अकरो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के फरमाया ई वेल जो पानी गिनी ने यूज करो पानी पियो वजह हजरत साले अलैहि सलाम जी जो ऊंटनी भी नशी कैमल ई कुएं में पानी पी दी ली तो जिन कुएं में अल्लाह के नबी जी अकरी ऊंटनी अकरे मौजिसे वाली कैमल वो जिन कुएं में पानी पी दी कितरा हजार वर पिल्ला जवा के इन पांजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लगभग 1400 वर थी इंज कितरा हजार वर्ष दरमियान या बोतरे हजार वर्ष दरमियान ही वाक्य थियो हजरत साले अलैहि सलाम जो इडे वडे गैप जे बाद पांजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के हुकुम दीनु इम में सी पानी पियो इल्ला के साले अलैहि सलाम जी ऊंटनी इम में पानी पी दी हुई मतलब करो थियो भले हजार वर थी जाऊन बो हजार वर थी जाऊन अल्लाह जे नबी जे कनेक्टेड कोई अगर चीज है तो उम्मे अल्लाह बरकत रखिए
अने अल्लाह जे नबी जे अकरे शी कैमल अकरी ऊंटनी जे पानी पीन से हितरी बरकत आई के पांजा नबी सहाबा के चुंदा के उनमें से पानी पियो ते जिन कुएं मुबारक में पांजा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे जे थुक मुबारक कुजे उन जो पानी शिर्क के दासी थी अजय मदीने शरीफ में नारो कितरा हेरा वेल एंड कितरा हेरा कुआं जेड़ा पांजा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे जे लुआ बेदन थुक मुबारक उजिया वा वो पानी मिठो थी वो ने सहाबा ने अज सुधनी मारो शिफा लाए करे ने वो पानी के यूज करना वा पर आई इंग्री विन ने नार ना तो अक्रो अक्रो वेल के बंद करी ने रखी दी तबरुक हराम बरकत गिनु शिर्क है ये हराम है कने बदे वेल के बंद कह रखी दी आई सही मुस्लिम जी हदीस की खबर पोई थी अल्लाह जा नबी जे कनेक्टेड अकरे जानवर अकरे शी कैमल जे पानी पीन जे बरकत सी सहाबा के पानी पीन जे हुकुम अल्लाह जा रसूल दी ना रसूल पाक जे तर बरकत वारो पानी पी लगे ना संगे रोको तो इकदा जो इंसाफ है अल्लाह अकबर तो हुजूर अलैहि सलातो वसलाम सहाबा के हुकुम दी नेवा जिन सिकरो खबर पी के जिन बस्ती में अजाब आवियो वही उ बस्ती जी तरफ पांजो ना वियो जॉर्डन में भी डेड सी एक जगह जो व्यायन नारी आऊ ना तो डेड सी के बारे में बेचे तो ओडा अजाब नाजिल थियो अकरी कौम के पन ऊ डेड सी के इंग्री एक टूरिस्ट प्लेस बनाई विन आई विन नार ना जॉर्डन तो डेड सी इज वन ऑफ द टूरिस्ट प्लेस उडा आई के अछूरा मिरना उडा बाकायदा बोट बदे बने में रखे में आवी हुई नंडा नंडा मतलब स्टे कर लगे नंडा होटल की शक्ल में बनाने में आवी हुई स्टे कर लगे टेंट बदे उजन में आवी हुई हदीस की रोशनी में ही खबर पोई थी जिन जगह ते अजाब आवियो वही उड़ा आई ना रोकायो ने ई दुश्मन इस्लाम जा उ जगह के टूरिस्ट प्लेस बनाने रखी ता टूरिस्ट प्लेस के नारी ने किदा भी सफर ना करो इस्लाम जी हिस्ट्री के नारो के इस्लामी ताल्लुक इस्लामी हिस्ट्री के हिसाब से ई जगह केरी आई रहमत वारी जगह आई के अजाब वारी जगह आई अजाब वारी जगह हुई तो पांजो उनसी परहेज करियो खपे ने बरकत वारी जगह हुई तो हदीस से साबित थी वो बरकत वारी जगह में विनू उड़ा वेनू उड़ा जो पानी पीनू ई बदे क्लियर आई।